بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك؟ تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سورہ تحریم ہے, اس میں حرمت کا ذکر ہے, تو اس کے وجہ سے اس کا نام تحریم ہے. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ اس چیز کو کیوں حرام کرتے ہیں جس سے اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے حلال کیا ہے, اپنی بیگمات کی رضامندی کے لیے آپ یہ کام کر رہے ہیں, اور اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو یہ حکم دیا گیا ہے کہ آپ کے ایک کام کا احتساب, کہ آپ نے سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا ہے, مفسرین کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول یہ تھا کہ آپ عصر کے بعد اپنی تمام بیگمات کی طرف چکر لگاتے, ازواج کے ساتھ سامنے ساتھ, اور رات کو جس کی باری ہوتی ہے آپ ان کے پاس جاتے. تو ایک موقع پر حضرت زینب غالباً ان کا نام ہے کہ ان کے پاس کہیں باہر سے شہد آیا ہوا تھا, تو شہد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند تھا, تو ان وہ شہد کا شربت بنا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش کرتی ہیں, اور آپ وہاں تھوڑا زیادہ بیٹھ جاتے, تھوڑا زیادہ ٹائم لگ جاتا. تو حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ انہوں نے یہ اس بات کو نوٹ کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آج کل زینب کے ہاں زیادہ ٹائم لگا رہے ہیں, تو انہوں نے سوچا کہ کچھ تدبیر ایسی کی جائے کہ آپ زیادہ ٹائم ادھر نہ دے سکیں, ہم جب ہمارے پاس آئیں تو ہم ان سے کہیں گے کہ یا رسول اللہ, آپ سے کچھ خاص قسم کی مہک سی آ رہی ہے, اسمیل سی آ رہی ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ بڑے باذوق تھے اور وہ اس بات کو پسند نہیں کرتے تھے کہ کوئی اس طرح کا جملہ میرے بارے میں کہے, تو جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آئے حضرت عائشہ کے پاس, حضرت حفصہ کے پاس, دونوں نے یہ بات کہی, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ہاں زینب کے ہاں جب میں شہد پیتا ہوں تو شاید اس سے کوئی مغفیر کی مکھی کی جو مغفیر پھول ہوتا ہے, شاید مکھی نے وہ چوسا ہے اور اس کی سمیل آ رہی ہے, تو آئندہ میں یہ شہد نہیں پیوں گا. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بات کر دی, تو اللہ تعالیٰ نے فوراً اس پر آپ کا احتساب کیا کہ اس معاملے میں آپ کو یہ تربیت دی گئی ہے کہ کہاں کہاں کہیں اگر محبت بھی ہے, مروت بھی ہے, تعلقات اچھے بھی ہیں, تو اللہ تعالیٰ کی حدود اور حقوق کے معاملات میں ان کے ساتھ بھی کوئی کسی قسم کی نرمی اور رعایت کی گنجائش نہیں ہے. آپ کی بیگمات بے شک آپ کو بڑی محبوب ہیں اور شہد بھی آپ کو بہت محبوب ہے, لیکن حضرت عائشہ اور حفصہ نے اگر یہ بات کی ہے تو اس میں بھی آپ کی کسی رعایت کی اجازت نہیں ہے کہ آپ اس چیز کو چھوڑ دیں, بلکہ اس محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کا احتساب کیا جائے, جائزہ لیا جائے, احتیاط کے ساتھ ہوتا رہے سب کچھ, تاکہ جو اللہ کے جو امتحان ہے اس پر لوگ پورا اتریں, کہ حضرت اس کو زینب کو بھی وہی ملے جو اس کا حق ہے, انہوں نے ایک چیز پسند تھی, انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی, اور ان کی محبت کا تقاضا تھا, وہ بھی اپنی حدود کے اندر رہیں, محبت کے اندر, اور ازواج دوسری ہے ان کو بھی پتہ چلے کہ اللہ کے رسول ایک چیز کو پسند کرتے ہیں اور وہاں وہ اختیار کیا انہوں نے, تو ہمیں اس پر کوئی برا نہیں منانا چاہیے, اور انہیں اپنی حیثیت کا بھی احساس ہونا چاہیے کہ جس طرح ہم بیویاں ہیں وہ بھی بیویاں ہیں. اس وجہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اللہ تعالیٰ نے احتساب کیا اور کہا کہ اے نبی, کیوں آپ حرام کرتے ہیں اس چیز کو جسے اللہ نے حلال ٹھہرایا ہے, اپنی بیویوں کی رضامندی چاہتے ہیں, آپ بیویوں کو خوش کرنا چاہتے ہیں آپ, جبکہ اللہ کے قانون میں اللہ کے قانون کو پس پشت ڈالنا بالکل
किसी के लिए जायज़ नहीं है, और ये हलाल और हराम का कायदा जाबता है। इसमें तो किसी नबी को भी अल्लाह ताला ने इख्तियार नहीं दिया कि अल्लाह ने किसी चीज़ को हलाल किया है तो आप उसे हराम कर ले। तो ये उम्मत के लिए ये बहुत बड़ी एक नमूना बन गई ये बात। अगर अल्लाह के नबी उस वक्त हलाल हराम कर दिया था अपने ऊपर शहद को, तो आपकी रजा की खातर उसको छोड़ दिया जाता, तो उम्मत के लिए भी ये बात शहद जो है हराम हो जाती हमेशा हमेशा के लिए, कि अल्लाह के नबी ने हराम किया था लिहाजा हम भी नहीं लेंगे। और इस तरह उम्मत के लिए भी एक बात निकल आती कि जिसको चाहे हम हलाल का हराम कर दें, अल्लाह के नबी ने भी तो हराम किया था। इसलिए जो हदूद है हराम हर हलाल हलाल की, इसमें अल्लाह ताला ने किसी नबी को भी इस बात की इजाज़त नहीं दी कि अपनी मर्जी से कुछ हलाल कर लें और कुछ हराम कर लें। तो ये तंबीह की है अल्लाह के नबी को अल्लाह ताला ने, कि अपनी बीवी की खातर अगर आपने कोई ये जुमला बोला है तो अल्लाह ताला बख्शने वाला मेहरबान है, अल्लाह ताला आपको माफ़ कर देगा, लेकिन ये गलती आपने की है इसको आप छोड़ दें। यकीनन अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारी कस्म से निकलने का हुक्म दिया है, यकीनन तहकीक फर्ज किया है अल्लाह ने तुम्हारे लिए खोलना तुम्हारी कस्मों का। तो अल्लाह तुम्हारा मौला है, वो अलीम है और हकीम है। तो जो इस तरह की कस्में खाई जाएं, किसी हलाल चीज को अपने ऊपर कोई हराम कर लेता है, तो उसके लिए कोई कफारा ये नहीं है कि इतने मिस्किनों को खाना देना है, ये रोजे रखने हैं या गुलाम आजाद करना है। उस काम को जायज जो छोड़ा है उसको इख्तियार कर लेना, ये उसकी ताहिला है। कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया गया कि आप इसको जो हराम क्यों कर रहे हैं, ये नहीं साथ कहा गया कि इसका कफारा भी अदा करें। यानी आपने इस बात से आप रुजू करें, माफी मांगे, अल्लाह तुम्हारा मौला है और अल्लाह ताला जानने वाला हिकमत वाला है। यानी अगर किसी ने ये कसम खाई है कि मैंने फलां मज़ार पर जाकर बकरा देना है, मैंने कसम खा ली है अब क्या करूं, तो उसका ना देना ही कफारा है। अगर किसी ने शिरक की या बिदत की कसम खा ली है कि मैंने शिरक के अमल की या बिदत के अमल की कसम खा ली थी, लिहाजा मैंने अगर ना किया तो मुझे कसम का कफारा देना पड़ेगा, इसमें कसम का कोई कफारा नहीं है। अल्लाह से तौबा करें, माफ़ी मांगे और उस काम को छोड़ दें, यही इसका कफारा है। जब खुफिया बात की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक बीवी की तरफ, तो जब उसने वो बात दूसरी बीवी को पहुंचा दी, यानी दूसरी अपनी शौकुन को बता दी, तो अल्लाह ने उसे जाहिर कर दिया उस पर, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। तो उसने अर्रफ़ अम्बाज़, उसने बता दिया उसको दूसरी बात और एराज किया किसी दूसरी बात से। यानी जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी एक बात से एक राज की बात कही अपनी एक बीवी से, तो जब उन्होंने इसकी खबर कर दी दूसरी बीवी को, तो अल्लाह ने इससे पैगंबर को आगाह कर दिया। तो पैगंबर ने कुछ बात जता दी और कुछ टाल दी। तो जब पैगंबर ने बीवी को इसकी खबर की तो वो बोली कि आपको किसने इसकी खबर दी है? पैगंबर ने कहा मुझे खुदा अलीम खबीर ने खबर दी है। तो ये खुफिया बात क्या थी, मुफसरीन ने कुछ निशानदही जो की है। एक तो अल्लाह का राज है कि तो जो बात अल्लाह ताला ने बता कर नहीं कही इसकी खोज में लगना भी नहीं चाहिए, लेकिन जो बात नजर आती है वो मुफसरीन ने यही कहा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा को ये बात बताई कि मेरे बाद खलीफा हजरत अबू बकर होंगे, अबू बकर मेरा जानशीन होगा, खलीफा बनेगा। और इसके बाद अबू बकर के बाद उमर खलीफा बनाए जाएंगे। ये राज की बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा को बताई, तो हजरत आयशा ने हजरत हफ्सा को बता दी इस बुनियाद पर कि वो भी बीवी हैं और मेरे बाप के बाद उनका बाप खलीफा बनने वाला है। ऐसी कौन सी बात है कि मैं हफ्सा को ना बताऊं, ये तो हमारे लिए दोनों के लिए बराबर सी बात है। उन्होंने इस बात को बता दिया, जाहिर कर दी बात। तो चूंकि ये बीवियां ये खवातीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में से थीं, और ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ एक रसूल ही नहीं थे बल्कि बादशाह थे उस वक़्त के,
जो खलीफा होते हैं, जो बादशाह होते हैं, उनके जो कानून होते हैं, राज होते हैं, अगर बीवियां राज फाश करना शुरू कर दें तो कोई इनके घरों का राज बाकी ना रहे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूंकि ममलकत के साथ बड़ा भी थे और रसूल भी थे, तो इस बात पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा को पूछा, तो हजरत आयशा ने कहा कि आपको किसने बताया है? तो उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे अल्लाह ताला ने ये बात बता दी है जो अलीम व खबीर है। तो इस पर हजरत आयशा और हजरत हफ्सा दोनों ना का थोड़ा मिजाज मूड ऐसा हो गया कि ऐसी कौन सी बड़ी बात है कि हमने आपस में कर ली है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस पर जो है वो टोका है। तो अल्लाह ताला ने इनकी तरबियत के लिए कहा, अगर तुम दोनों अल्लाह की तरफ अब मायल हो जाओ, रुजू कर लो, तौबा करती हो, तो तकीकन तुम्हारे दिल थोड़े से झुक पड़े हैं, हक से इनहराफ तुमने कर लिया, हक से तुम थोड़ा हट गए हो। यानी जब इंसान कोई अमल कर रहा होता है तो उस वक्त जो उसके दिल की कैफियत होती है वो हक से थोड़ा दूर हो जाता है, किसी झूठी बात की तरफ मायल हो गया हो, किसी की तरफदारी कर रहा हो इंसान, तो बेशक इंसान मोमन हो, मुत्तकी हो, परहेजगार हो, इबादत गुजार हो, लेकिन जिस वक्त कोई काम कर रहा है उस वक्त दिल का मैलान किस तरफ है, इसकी तरफ इशारा किया कि यकीन तुम्हारा दिल जो है वो हक से थोड़ा दूर हट गया है, तो अगर तुम अल्लाह की तरफ रुजू कर लो, तौबा कर लो, तो ये बेहतरीन है तुम्हारे लिए, तौबा की तलकीन की है अल्लाह ताला ने। और अगर तुम एक दूसरे की मददगार बनोगी, यानी रसूल के खिलाफ तुम एक दूसरे दोनों मिलकर जत्था बनाओगी, तो ये देख लो कि किसकी पार्टी भारी पड़ती है। अगर तुम तो दो हो ना, हफ्सा और आयशा, तो इस नबी के साथ कौन है? फ़इन्नल्लाह, तो अल्लाह ताला हुवा मौलाहू, वो उसका मौला है, और जिब्राइल और तमाम मोमिनीन सालेहीन उसके साथ है। अगर तुम उसके खिलाफ अभी अपनी बात पर अड़ी हो तो कोई बड़ी बात हमने नहीं की, क्यों हमसे बात पूछ की गई है, तुम पार्टी बनाती हो, तो फिर इस पार्टी में तो अल्लाह भी है, उसका मौला है, और जिब्राइल फरिश्ते हैं, और साले मोमन है, ये सब हैं, और इसके बाद बाकी सारे फरिश्ते भी हैं, जिब्राइल का खास जिक्र करने के बाद बाकी सारे फरिश्ते भी अल्लाह के नबी के मददगार हैं। हो सकता है, उम्मीद है उसका रब इन तुम सबको तलाक दे दे, यानी अल्लाह का फैसला है, उम्मीद है आपका रब अगर वो तलाक दे दे तुमको, तो वो बदल कर दे इसको बीवियां तुमसे बेहतर, जो मुसलमान भी होंगी, फरमा बरदार भी हूँ, तौबा गुजार भी हूँ, तौबा करने वाली भी हूँ, इबादत गुजार भी हूँ, रोजादार भी हूँ, शोहर दीदा भी हूँ, और शोहर वारियां भी हूँ, कमवारियां भी और शोहर वाली भी, और ये सारी सफात के मालिक अल्लाह ताला इन नबी को बीवियां दे सकता है तुम्हारी जगह, अगर तुम तौबा ना करो, तो ये सारी सफात के हामिल बीवियां अल्लाह ताला इस नबी को दे सकता है तुम्हें तलाक देने के बाद। यानी ये बहुत सख्त तंबीह है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से उठी है। आम मुसलमानों को, मोमन औरतों को भी इससे बचना चाहिए कि अपने घरों के अंदर अपने शोहरों के राजों की हिफाजत करें, खा कोई ओहदे पर हो या ना हो, शोहरों के घरों की जो राज हैं ये बहुत ही इनकी, ये अगर फाश किए जाए तो ये खयानत है शोहर के घर के साथ। हजरत लूत की बीवी यही काम करती थी ना, तो उसको सजा के तौर पर अल्लाह ताला ने कहा कि ये नहीं जाएगी, जब आप हिजरत कर जाएंगे तो ये पीछे रहेगी, तो यही खयानत थी कि वो भी अपने शोहर के मामलात की हिफाजत नहीं करती थी, ख्यानत करती थी उसमें, और लोगों को बता देती थी। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, बचाओ अपनी जानों को और अपने अहल को जहन्नम की आग से, जिसका ईंधन है इंसान और पत्थर, उस पर बड़े तुनरुहू फरिश्ते मुकर्रर किए गए हैं जो अल्लाह के हुक्म की नाफरमानी नहीं करते और वही करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जा रहा है। यानी इंसान के अपने जान को जहन्नम की आग से बचाना, अपने अहले खाना को, ये अपने नफ्स की तरबियत की तरफ भी इशारा करती है और अपने अहले खाना की तरबियत की तरफ भी, कि इन्हें जहन्नम की आग से बचा लो, तो जो आग से बचा लिया गया वो
कामयाब हो गया। ये आग इतनी सख्त है कि पत्थर भी इसके साथ जलाए जा रहे होंगे। तो जब चूल्हे के अंदर पत्थर रखा जाए तो अगर वो पत्थर गर्म हो जाए तो बेशक आग बुझ भी जाए, वो पत्थर की जो हीट है वो दम लगाने के लिए काफी हो जाती है किसी भी चीज को। तो ये पत्थर भी साथ इसलिए क्या कि शिद्दत इसकी जो है वो आग की जो है वाजे की जाए। तो उस पर जो फरिश्ते मुकर्रर है उनके अंदर जरा भी अल्लाह ने तरस नहीं रखा कि कोई जल रहा है, कोई चिल्ला रहा है, चीख रहा है, तो उनको कोई तरस आ जाए। गिलाज उन शिदार है, जरा तरस भी उनके अंदर नहीं है। तो जो अल्लाह ने उन्हें हुक्म दे दिया है उससे वो नाफरमानी भी नहीं करते। इस वजह से ये उस अजाब से बचने के लिए अपने आप को और अपने अहले खाना को तैयार करो। जी ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ऐ लोगों जिन्होंने कुफर किया है, आज तुम कोई उजर माजरा पेश ना करो, आज तुमसे उजर कबूल ही नहीं किया जाएगा और ना तुम्हें उजर पेश करने की इजाजत दी जाएगी। आज तुम बदला दिए जाओगे जो तुम अमल करते रहे उसी चीज का। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, तौबा करो अल्लाह की तरफ, खालिस तौबा, तौबतुन नसूह, खालिस तौबा उस तौबा को कहा जाता है जिसके अंदर तमाम शराइत तौबा की पाई जाए। सबसे पहली शर्त कि जो गुनाह इंसान ने किया है उस गुनाह को इंसान पहले तो छोड़ दे कि ये काम मैं कभी नहीं दोबारा करूंगी, यानी गुनाह का छोड़ना। फिर उस गुनाह के ऊपर नदामत इख्तियार करना, जब याद याद आए तो इंसान उसके ऊपर शर्मसार हो कि मैंने ये क्या कर दिया। फिर इस तरह उसको छोड़ दे कि दोबारा उसका ख्याल तक कभी जहन में ना आए कि ये गुनाह जो मैं पहले करती थी इस गुनाह पर मुझे दुनिया की तरफ से डांट मिलती थी, मुझे मज़ा आता था, ये वो दिन थे जो खुशियों के दिन थे, हम ये करते थे ये करते थे। याद आए तो इंसान जो है उसका साल नदामत से वो जो झुक जाए। तो तौबा तो नसू यही तौबा है कि इंसान अल्लाह की तरफ माइल हो, गुनाह को छोड़े, उस पर नदामत इख्तियार करे और आइंदा कभी भी उसका ख्याल जहन में जब भी आए तो उसका दिल शर्म से नदामत से झुक जाए। तो अगर ऐसी तौबा तुम करोगे तो हो यकीनन तुम्हारा रब तुमसे तुम्हारी बाकी खताएं दूर फरमा देगा और तुम्हें ऐसे बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बहती हैं। तो यहाँ जिस गुनाह पर तौबा का जिक्र रहता है वो कबीरा गुनाह है। कबीरा गुनाहों से इंसान को तौबा करके अल्लाह की तरफ रुजू करना चाहिए और उस गुनाह की तरफ कभी भी ख्याल भी दिल में ना आए और नदामत इख्तियार करे, उस पर आंसू बहाए। हजरत अली का कौल ये है, वो कहते हैं कि जिस तरह गुनाह जब उसने किया था उस गुनाह के जरिए जो उसने लज्जत महसूस की थी, यानी उस लज्जत को याद करके इंसान अब इस तरह रोए, इस तरह उस पर पछताए और तौबा करके अपने नफ्स को इस तरह उसकी तौबा की तरफ जब आए तो उसकी जो तपश है, हीत है, अपने दिल में महसूस करे तो तब उसको छोड़े कि मैंने ये क्या कर दिया। जब इंसान इतना पछताएगा तो तब ही वो गुनाह माफ होगा, कबीरा गुनाह। बाकी जो छोटे मोटे गुनाह है वो जिस तरह हमने पढ़ा है वजू की हदीस में कि वजू करने से भी गुनाह जाट जाते हैं, नवाफल पढ़ने से, सदकात करने से अल्लाह ताला छोटे छोटे गुनाहों को अल्लाह ताला माफ़ फरमा देता है और तुम्हें ऐसे बागों में दाखिल करेगा जिनके नीचे नहरें बह रही होंगी। इस दिन अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और उन लोगों को जो उस पर ईमान लाए रसवा नहीं करेगा, यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सार फख्र से बुलंद होगा उम्मत के उन आमाल की वजह से दीन की उन्होंने तालीम दी। नबी के लिए कोई इज्जत का मकाम नहीं होगा। जो लोग अल्लाह के दीन की शरीयत को फॉलो नहीं करेंगे वो खुद ही उस दिन जिल्लत का अजाब देखेंगे। नबी और मोमनों के लिए वहां जिल्लत का कोई मकाम नहीं होगा कि आपकी उम्मत ने ये नहीं किया, आपकी उम्मत ने ये नहीं किया, अल्लाह के नबी ने तो हक पहुंचा दिया। जो लोग ईमान लाएंगे, ईमान लाए हैं, उनका नूर उनके आगे और उनके दाएं जानब होगा, नूर एक होगा उनके साथ जो उनके आगे और उनके दाएं जानब होगा। उस वक्त साथ साथ वो ये दुआएं भी कर रहे होंगे कि ऐ हमारे रब हमारा नूर पूरा कर जब तक हम जन्नत में पहुंच नहीं जाते, कहीं ये ना हो
कि ये नूर हमसे, ये रोशनी हमसे खत्म हो जाए और हम अंधेरे में ठोकरें खाते खा रहे हों, और हमें बख्श दे। साथ ही बख्शिश की भी दुआ करेंगे जब ये हशर के मैदान से जन्नत की तरफ का फासला तय कर रहे होंगे। उस वक्त अल्लाह ताला ऐसे मोमिनों को जो शरीयत पर अमल करने वाले हैं और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा नूर अता फरमाएगा जो इनके दाईं जानब होगा और इनके आगे होगा, और वो दिल में इंतजाएं कर देंगे कि हमारा नूर हमारे लिए अल्लाह मंजिल तक पहुंचाने तक जारी रख और हमें माफ कर दे, बेशक तो हर चीज पर कादर है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप काफिरों से जिहाद करें और मुनाफिकों से, और इनसे अब सख्ती बरतें। यानी जो रवैया नरमी का हुक्म दिया गया था मक्की जिंदगी में, अब मदनी जिंदगी में, और आपको इक्तदार मिल जाने के बाद अब आपका ये रवैया मुनाफिकों के साथ नरम नहीं होना चाहिए। अब आप सख्ती करें इन काफिरों से, मुनाफिकों से, आपके रवैये से साबित हो जाए कि मुनाफिकत और कुफर ये पसंद नहीं किया जाएगा ये रवैया, और इनका ठिकाना जहन्नम है, इंतहाई बुरा ठिकाना है। अल्लाह ताला बयान करता है मिसाल उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया, उनमें से नूह की बीवी की, हजरत नूह की बीवी की, और लूत की बीवी की, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी की। ये पैगंबरों की बीवियां थीं, लेकिन उन्होंने अपने खामतों के साथ खयानत की, उनके नबुव्वत को ना माना, और इस तरह वो मिसाल उनकी बयान कर दी कि ये कुफर में जब इस तरह आगे बढ़ गई तो अल्लाह ताला ने बाद में आने वालों के लिए उनकी मिसाल, बुरी मिसाल पेश कर दी कि ये देखें पैगम्बरों की बीवी होने के बावजूद इन्होंने ईमान कबूल नहीं किया। ये दोनों हमारे दोनों नेक बंदों के मातहत थी, तहत का मतलब मातहत थी यानी बीवियां थी, तो इन दोनों ने खयानत की। यही खयानत होती है अंबिया की बीवियों की कि वो उनके रसालत को, नबुव्वत को ना माने, और जो उनके अहकामात को दें उम्मत को, तो उसको बढ़ा चढ़ा कर और खयानत करके और जो उनके राज हैं वो लोगों को बताएं, यही खयानत थी उनकी। तो ना काम आई उन दोनों के अल्लाह ताला के मुकाबले में कुछ भी। जब उन्होंने इस तरह का रवैया इख्तियार किया तो दोनों को अल्लाह के यहाँ से कोई कफायत न मिली, और कहा गया दाखिल हो जाओ आग में दाखिल होने वालों के साथ। यानी दुनिया में अभी से उनके बारे में ये हुक्म जारी हो गया कि वो जहन्नम में जाने वाली है। और बयान करता है अल्लाह ताला मिसाल उन लोगों की जो ईमान लाए, मोमनों में से उन दो औरतों की मिसाल, एक फिरौन की बीवी, जब उसने कहा ऐ मेरे रब, मेरे लिए अपने पास एक घर बना जन्नत में, और मुझे फिरौन और उसके आमाल से बचा, निजात दे, और मुझे इस जालिम कौम से निजात दे। ये हजरत आसिया फिरौन की बीवी, जब वो अजीज देता था ईमान लाने की वजह से, तो उन्होंने कहा कि मैं ये महल, ये कसर छोड़ती हूँ, या अल्लाह तू मेरे लिए अपने पास जन्नत में घर बना और मुझे इसके करतूतों से निजात दे, मैं उसका कुफरी कुफरी रवैया बर्दाश्त नहीं कर सकती। और मरियम बिनत इमरान जो कौन थी, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की वालदा, के जिन्होंने अपनी शर्मगाह की हिफाजत की, ये देखे कितना शानदार अल्लाह ताला ने उनका किरदार बयान किया है कि जो यहूद और ये ईसाई तोहमत लगाते थे हजरत मरियम पर कि ये किसका बेटा उठा लाई है, तेरा बाप तो ऐसा नहीं था, तेरी माँ तो ऐसी नहीं थी, तू किस खानदान से है, तूने ये क्या पाप कमाया, तो अल्लाह ताला ने उसकी वजाहत फरमा दी, बरीयत जाहिर कर दी। वो मरियम बिनत इमरान जिसने अपने शर्मगाह की हिफाजत की, हमने उसके अंदर अपनी तरफ से रूह फूंका था, और उसने अपने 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 रब के कलमे की तस्दीक की, जो उसने बच्चा पैदा किया तो अपने रब के कलमे की तस्दीक की और उसकी किताबों की, और वो फरमा बरदारों में से थी। بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا هو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه
بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أم من يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. بسم الله الرحمن الرحیم. یہ سورہ تبارک ہے اور اختتام پر جو آیت ہے اس کا جواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دیا کرتے تھے، اللہ یاتینا وربنا ورب العالمین. بہت ہی با برکت ہے، با فیض ہے وہ ذات جس کے ہاتھ میں بادشاہی ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی عظیم ہے برکتوں کے لحاظ سے اور فیض بخش ہے وہ ذات جو بادشاہ ہے، حقیقی ہے اور ہر چیز پر وہ قادر ہے. وہ جس نے موت اور زندگی کا پیدا کیا، موت کو اور زندگی کو، تاکہ وہ تمہیں آزمائے کہ تم میں سے کون بہترین عمل کرنے والا ہے، اور وہ بخشنے والا ہے اور وہ غالب ہے. یہاں اعمال کو کثرت سے نہیں کہا کہ تم میں سے کون کثرت سے زیادہ عمل کرنے والا ہے، یہاں کوالٹی کو پسند کیا گیا ہے کہ بہترین کوالٹی کے عمل کون کرتا ہے، کوانٹیٹی کو نہیں لیا گیا. وہ غالب ہے اور بخشنے والا ہے. وہ جس نے پیدا کیے سات آسمان اوپر تلے، آپ نہیں دیکھتے اس کی پیدائش میں، اس کی صنعت میں، اس کے بنانے میں کوئی خلل نہیں پاؤ گے. نگاہ دھڑاؤ، کیا تمہیں کوئی نقص نظر آتا ہے؟ یہ مشاہدہ کائنات کی دعوت دی گئی ہے کہ کائنات کے مشاہدے سے خود تم کوئی نقص اس کے اندر نہیں پاؤ گے. پھر اپنی نظر دوبارہ لوٹا کر دیکھ لو، دوبارہ لوٹاؤ، آپ کی نظر آپ کی طرف لوٹے گی اس حال میں کہ اسے کوئی نقص نظر نہیں آئے گا اور وہ انتہائی تھکی ہوئی ہوگی. جس طرح کوئی چیز تلاش کر کر کے تھک جاتا ہے، تو اس طرح وہ تمہاری نظر تھکی ہوئی نظر آئے لوٹے گی اور تمہیں کوئی اس میں نقص نظر نہیں آئے گا. یقیناً ہم نے آسمانی دنیا کو مزین کیا ہے تاروں سے، اور ہم نے اسے شیطانوں کو مال بگانے کا ذریعہ بھی بنایا ہے، اور ہم نے ان کے لیے، شیطانوں کے لیے، جہنم کی آگ تیار کی ہے، اور ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا اپنے رب کے ساتھ، ان کے لیے عذاب جہنم ہے اور وہ انتہائی برا ٹھکانہ ہے. جب وہ اس میں ڈالا جائے گا ایک گروہ، تو وہ اس میں سنیں گے دھاڑنے کی آوازیں اور وہ جہنم جوش مار رہی ہوگی. جب اس میں جھونکے جائیں گے، اس کا دھاڑنا سنیں گے جہنم کا، اور وہ جوش مار رہی ہوگی. قریب ہے، معلوم ہوگا کہ غصہ سے پھٹی پڑی ہے. یہ جہنم کی تصویر کہتی ہے کہ معلوم ہوگا کہ غصہ سے پھٹی پڑ رہی ہے جب ان کی کوئی بھیڑ اس میں جھونکی جائے گی.
तो उसके दारोगे उनसे पूछेंगे, आखिरी हुद्दत के तौर पर दारोगे पूछेंगे, क्या तुम्हारे पास इस दिन से खबरदार करने वाला कोई नहीं आया था, तुम्हारे पास डराने वाला कोई नहीं आया था? वो इकरार करेंगे, कहेंगे क्यों नहीं, यकीनन हमारे पास डराने वाला तो आया था, हमने उसे जुटला दिया और हमने कह दिया कि अल्लाह ने कुछ भी नाजिल नहीं किया। नहीं हो तुम मगर गुमराही में पड़े हो, हमने रसूलों को गुमराह करार दे दिया था। वह कहेंगे अगर हम उसका सुनते या समझते तो आज हम जहन्नम में ना पड़े होते। यानी ये जवाब देंगे कि अगर हम सुनने वाले समझने वाले होते तो आज हम जहन्नम में पड़े होते। फाटरफू बिज़म्बिहिम, उस वक्त वो अपने गुनाहों का इकरार करेंगे। तो इंतहाई लानत होगी ऐसे दोजखों पर। सुह कहते हैं लानत को, हट जाओ दूर हो जाओ। बेशक वो लोग जो अपने रब से डरते हैं बिन देखे, उनके लिए मफरत है और अजरे करीम है, बहुत बड़ा अजर है। और अपनी बात को तुम जाहिर करो या ऐलानिया करो, बेशक वो तो सीने के राजों को भी जानता है, क्या वो भी नहीं जानेगा जिसने पैदा किया? और वो बही इंतहाई बारीक बीन है, खबीर है। लतीफ उस चीज को कहते हैं जो नजर नहीं होती आती लेकिन महसूस होती है, जैसे रूह है हवा है, उसे लतीफ कहा जाता है। वो जात जिसने पैदा किया तुम्हारे लिए जमीन को, तो उसके रास्तों में चलो और उसके रिज़्क में से खाओ और उसी की तरफ तुमने लौट कर जाना है। क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए हो जो आसमानों में हो कि वो तुम्हें जमीन में धंसा दे, फिर जब ये जमीन जो है वो ढुलकने लग जाए, धंसा दे और वो चल पड़े। तमूर का मतलब होता है कि बागडोर चाल पड़े एक तरफ। क्या तुम इस बात से बेखौफ हो गए हो जो आसमानों में हो कि वो तुम पर कोई पत्थरों वाली हवा भेज दे, बारिश भेज दे, फिर तुम देखो जान लोगे कि कैसा है मेरा डराना। यकीनन जुटलाया इन लोगों ने जिनसे पहले थे, तो फिर देखो मेरी पकड़ कैसी रही। क्या उन्होंने ये नहीं देखा परिंदों की तरफ? कभी उन्होंने परिंदों की हालत पर गौर नहीं किया जो इनके ऊपर है? सफ़े बांधे वो जा रहे होते हैं और नहीं उनको थामे हुआ मगर रहमान ने, रहमान उनको थामे हुआ है। कौन सी डोर है जो किसी इंसान ने पकड़ी हुई है? ने क्या उन्होंने अपने ऊपर परिंदों को नहीं कभी देखा कि वो पलों को फैलाए उठते हैं और इनको समेट भी लेते हैं? इनको खुदाए रहमान ही ने संभाला हुआ है, बेशक वो हर चीज की निगरानी करने वाला है। जब परिंदों की वो निगरानी कर रहा है, गिरने नहीं देता। क्या वो शख्स जो या वो शख्स जो तुम्हारा लश्कर है, क्या है कोई जात अम्मन हाजल्ला जी, क्या है कोई जात जो तुम्हारा लश्कर बने, जो तुम्हारी तुम्हें रहमान के पकड़ से बचा सके? ये काफिर तो बस धोखे में पड़े हुए हैं। यानी बताया जा रहा है, सवालिया अंदाज है, अम्मन बताओ तो क्या कोई है कोई ऐसा लश्कर जो तुम्हें अल्लाह की पकड़ से बचा सके? ये काफिर तो बस धोखे में पड़े हुए हैं। बताओ वो कौन है जो तुम्हें रोजी देगा? अगर वो अपनी रोजी रोक दे, बल्कि ये लोग सरकशी और हक से बेजारी पर अड़े हुए हैं, हक इनको कबूल नहीं है। क्या वो जो ऊंधे मुंह चल रहा है वो कामयाब है, सीधा रास्ते पर है, या वो जो सीधा एक सीधी राह पर चल रहा है, यानी मुंह के बल चलने वाला पाँव के बल चल रहा है, तो वो सीधा है सही रास्ते पर है या दूसरा? कहो वो जात जिसने तुम्हें पैदा किया, उसने तुम्हारे लिए कान और आंखें और दिल मुहैया किए, तुम कम ही शुक्रगुजार बनते हो। अगर ये तीन चीजें इंसान के पास ना हो तो वो तो बिल्कुल एक दीवार की तरह हो, ना सुन रहा ना देख रहा ना कोई तो दिल में समझ है। तो ये इन चीजों का नेमतों का तकाजा ये है कि इंसान शुक्रगुजार है। कहो वही जात है जिसने तुम्हें जमीन में फैलाया, फिर उसी की तरफ तुम इकट्ठे किए जाओगे। ये कहते हैं कि कब ये धमकी पूरी होगी, यानी कयामत के जो हमें धमकी देते हो, कब ये वादा पूरा होगा? अगर तुम सच्चे हो तो ले आओ जल्दी से। इनसे कहो कि उसका इल्म सिर्फ अल्लाह के पास है और बेशक मैं तो सिर्फ वादे तौर पर डराने वाला हूँ। फिर जब वो उसको यानी कयामत को देखेंगे करीब आई हुई, तो इन लोगों के काफिरों के चेहरे बिगड़ जाएंगे और कहा जाएगा यही है जिसकी तुम्हें धमकी दी जाती थी, जिसका तुम तकाजा करते थे, यही है क्यामत। फिर
फिर कहो क्या कभी तुमने इस पर भी गौर किया है? अगर अल्लाह मुझे हिला कर दे और जो मेरे साथ हैं या हम पर रहम कर दे, अगर ये सारे मामलात अल्लाह के हाथ में इख्तियार में हैं तो काफिरों को दर्दनाक अजाब से कौन बचाएगा? इनसे पूछो, अगर अल्लाह मुझे और इन लोगों को जो मेरे साथ हैं हिला कर दे या हम पर रहम फरमाए, तो ये दोनों इख्तियार अल्लाह के पास है, तो काफिरों को दर्दनाक अजाब से कौन पहुंचाएगा बना देगा? मोमनों को तो अल्लाह ही बना देगा। कहो कि वो रहमान है जिस पर हम ईमान लाए हैं, उसी पर हमारा भरोसा है, तो अन करीब तुम तो वो जान लेंगे कौन खुली गुमराही में पड़ा हुआ है। गुमराही का अंदाजा बने हो जाएगा कि हम ही गुमराही में थे। ओहो, कभी तुमने इस पर भी गौर किया है? कभी सोचा है इस अंजाम को? अगर तुम्हारा पानी खुश्क हो जाए जमीन के अंदर से, तो तुम्हें कौन नहरें जारी देगा, कौन तुम्हारा पानी जारी करेगा? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अल्लाह यातीना, अल्लाह हमें देगा, हुआ रब्बुना, वो हमारा रब है, अल्लाह यातीना हुआ रब्बुना व रब्बुल आलमीन, तमाम जहानों का वही रब है, वही ये हमारे लिए पानी का इंतजाम करेगा।